السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ترجمة. اور اسی طرح بنایا ہم نے ہر نبی کے لیے دشمن, شیطان انسانوں اور شیطان جنوں کو, جو القاء کرتے ہیں ایک دوسرے پر چکنی چپڑی باتیں فریب دینے کے لیے. اور اگر چاہتا تمہارا رب کہ وہ ایسا نہ کریں تو نہ کرتے وہ یہ کام, سو تم چھوڑو ان کو ان کے حال پر کہ وہ اپنے جھوٹ گھڑتے رہیں. یہ آیہ مبارکہ سورۃ الانعام کی ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے خطاب کر کے ایک بہت ہی واضح بات مومنوں کے سامنے رکھی ہے. آج کل مسلمان جو غیر مسلموں میں گھرا ہے یا غیر مسلموں کے میڈیا میں گھرا ہے, اس پر یہ ادوار آتے ہیں یا آ رہے ہیں کہ وہ ان کی ان باتوں کو سن کر پریشان ہو جاتا ہے, گھبرا جاتا ہے. تو دیکھو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کتنی خوبصورتی سے واضح بات فرما دی کہ یہ دشمن ہیں, بعض شیطانوں میں سے اور بعض جنات میں سے. یہ ایک دوسرے میں انفارمیشن القاء کرتے ہیں, ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں, ایک دوسرے کو انفارمیشن دیتے ہیں, ایک دوسرے کا حوصلہ بڑھاتے ہیں فریب دینے کے لیے. اور یہ نہیں کہ یہ کام اپنی مرضی سے کر رہے ہیں, اگر تمہارا رب چاہ, لیکن انہیں ڈھیل دیے جا رہا ہے اور یہ اپنے لیے خود گڑے کھود رہے ہیں. سو اے مومنوں, تم چھوڑو ان کو ان کے حال پر, چھوڑ دو ان کو. اور یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ جھوٹ گھڑ رہے ہیں, اور یہ جو گھڑ رہے ہیں یہ ان کے لیے وبال ہوگا. تو مختصراً یہ آیہ مبارکہ جو ہے مسلمانوں کے دلوں میں ایمان کو بھی تقویت بخشتی, اور ساتھ یہ بھی بتاتی ہے کہ ان کا رب جانتا ہے, سب جانتا ہے اور سب جاننے والا ہے. اسی لیے انہیں بتا رہا ہے کہ ان چیزوں سے پریشان نہ ہو, غمگین نہ ہو. اور شیاطین جو ہے نا, وہ انسانوں میں بھی ہوتے ہیں اور جنات میں بھی ہوتے ہیں. اسی لیے دیکھیں نا, سورۃ الناس میں ہم کہتے ہیں, جب ہم تلاوت کرتے ہیں تو اس میں آیہ مبارکہ ہے نا کہ الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس, وہ جو دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں, خواہ جنوں میں سے ہوں یا انسانوں میں سے. اور بعض ائمہ دین علماء کرام فرماتے ہیں کہ شیطان جن سے زیادہ سخت ہوتا ہے. اس لیے اس آیہ مبارکہ میں شیاطین الانس, یعنی وہ شیطان جو انسانوں میں سے ہیں, ان کو شیاطین الجن سے پہلے ذکر کیا. دیکھیں نا قرآن کی آیہ کے الفاظ کیا ہیں, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ. تخلیق کے اعتبار سے جن انسان سے پہلے تخلیق کیے گئے ہیں, لیکن شیطنت کے اعتبار سے انسان جنوں سے زیادہ سخت ہیں. اس لیے انسانوں کو ذکر پہلے کیا اور جنات کا ذکر بعد میں کیا. تو شیاطین الانس کی تقدیم اسی کی طرف اشارہ کرتی ہے. جب شیطان وسوسے ڈالتا ہے تو اتنا کہہ کر الگ ہو جاتا ہے کہ تو جھوٹا ہے, لیکن انسان جب وسوسے ڈالتا ہے تو پیچھے بڑا رہتا ہے آپ کے, مختلف طریقے سے, ہم جنس ہیں نا, ہر طریقے سے, انداز سے آپ کو گمراہ کرنے میں لگا رہتا ہے مسلسل, یہاں تک کہ گمراہ کر کے چھوڑے, اور ساتھ گمراہ کرنے کے بعد اپنے ساتھ ملا کے, اپنی جمعیت بنا کے, پھر اور لوگوں کو آپ کو ریفرنس بنا کے گمراہ کرتا ہے. دیکھیں نا, آپ انٹرنیٹ پر اٹھا کے دیکھ لیں, یہ جو گمراہ ہو گئے ہیں وہ ان انکر آریا جیسے گمراہوں سے کنیکٹ ہوتے ہیں اور ان کے پلیٹ فارم کے تھرو اپنی پروموشن چاہتے ہیں, اور پھر اس کو استعمال کر کے اپنے آپ کو پروموٹ کرتے ہیں, اور ان انکر آریا جیسے لوگوں کو بھی بات کرنے کے لیے پوائنٹ مدعا مل جاتا ہے. اچھا, اسی طرح جو ہے یہ اپنا پشپندرا کو اٹھا کے دیکھ لیں, کشمیر میں جا کر
जो शिया हजरात हैं उन हजरात हैं उनसे बातें करता था और उनको सुन्नियों के ख़िलाफ़ करता था। वो अब कश्मीर में देखें शियाओं को भी मार रहे हैं, क्यों? क्योंकि जो उनकी यूथ है अब उसको ये बात समझ में आ गई है कि कश्मीर का मुद्दा जो है वो शिया सुन्नी का मुद्दा नहीं, वो कश्मीर का मुद्दा है। तो अब उनको भी मार रहे हैं, पहले उनको अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रहे थे। तो ये किसी के नहीं हैं, ये किसी के नहीं हैं। बहरहाल आजकल हमारी आवाम में, भाइयों बहनों में एक सख्त, एक समझ लें कि परेशानी का आलम में भी हैं कि वो बाज़े दफ़ा ऐसी बातें सुनते हैं, फिर उन सुनी हुई बातों को वो अपने ऊपर इतना ज़्यादा हावी कर लेते हैं कि उससे परेशान हो जाते हैं। हालांकि वो जानते हैं कि वो हक पर हैं, लेकिन उनको समझ नहीं आता कि इन लोगों को रिस्पॉन्स कैसे करें। हर आदमी का काम नहीं है इनको रिस्पॉन्स करना, इनका काम है कि बातों का बतंगड़ बना के लोगों को गुमराह करना। ये इसी काम में लगे हुए हैं। इसे आप देखते हैं ना, कोई ऐलान कर देता है कि भाई हम इस्लाम पर, ये प्रचार हो रहा है, वो प्रचार हो रहा है, तो वहाँ पर दौड़े चले जाते हैं कि पता नहीं अब क्या हो जाएगा, अब क्या हो जाएगा। आप डरते क्यों हो भाई, आप क्यों परेशान होते हो? इनका तो काम है, ये झूठ के पलंदे हैं, इन्होंने अपने झूठ को बचाने के लिए तो शोर करना है। वो देखे ना, जिस वही शोर बहुत मचाता है जिसके पल्ले में कुछ नहीं होता है। तो इसी तरह लगे हुए इनके, देखे ना अबू लहब की भी इसी तरह के मामले थे कि जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग फरमाते थे मक्के में, तो ये आपको तबलीग करने नहीं देता था, शोर मचाना शुरू कर देता, सीटियां मारने शुरू कर देता था, तालियां बजानी शुरू कर देता, लौंडे लपाड़ों को लगा देता था कि हुजूर का पैगाम ना पहुंचे किसी तक। तो शोर तो वो भी बहुत मचाता था, शोर तो अबू जहल भी बहुत मचाता था। तो ये तो शोर मचाने वाले लोग हैं, इनको सीरियसली ना लें, ये खुद भी शैतानत का शिकार हैं और लोगों में भी शैतानत आम कर रहे हैं। और देखिए अल्लाह ताला ने बड़े वाज़े तौर पे फरमा दिया कि और अगर तेरा रब चाहता तो वो ये धोखे बनावट की बातें ना बनाते। अच्छा, इसी सूरह मुबारक का की, सूरतुल अनाम की अगर आप अगली आया मुबारक का देखें, जो आया नंबर 113 है, وَلِتَصْغَى إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَلِيَرْضَوْهُ وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ। और ये हम इसलिए कर देते हैं ताकि मायल हों उन बातों की तरफ दिल उन लोगों के जो ईमान नहीं रखते आखिरत पर, और पसंद कर लें उसको, और ये इसलिए भी ताकि करते रहें वो बुरे काम जो वो कर रहे हैं। तो एक तरीक़े से वो बुराई की तरफ रागिब हैं, तो इसलिए उनको बुराई से अल्लाह ताला नहीं दूर करता और उनके दिल उसकी तगाए हुए हैं। और ये वही लोग हैं जो आखिरत पर वैसे भी ईमान नहीं रखते, इसको पसंद भी नहीं करते, तो ख़ुद एक नापाकी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन तुम इनकी बातों की तरफ कान न लगाना, क्योंकि इन्होंने अपनी आखिरत तो बर्बाद कर ली है, कहीं तुम्हारी भी ना कर बैठे। अब इसी सूरह मुबारका की अगली आयत, आया नंबर 114, इसमें अल्लाह ताला फरमाता है, फ़ग़ैरल्लाहि अब्तगी हकमन व हुवल्लज़ी अंज़ल इलैकुमुल किताब मुफ़स्सला والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين। सो क्या अल्लाह के सिवा कोई और तलाश करूँ मैं फैसला करने और तलाश करूँ मैं फैसला करने वाला, हालांकि वही है जिसने नाजिल की है तुम्हारी तरफ ये किताब पूरी तफसील के साथ। और वो लोग जिन्हें दी हमने किताब जानते हैं कि ये नाजिल हुई है तेरे रब की तरफ से बरहक, सो हरगिस ना होना तुम शक करने वालों में से। तो ये आया मुबारक अपनी ज़ात में बड़ी वाज़ेह है कि जब अल्लाह ही फैसला करने वाला है, वो तो फैसला कर चुका है अपनी किताब, उतारी है उसने किताब, दी है तुम्हें ताकि तुम उसे पहचानो। और अहले हक किसको पहचानते हैं, और अहले किताब में से जो अहले हक हैं वो ये जानते हैं, इसलिए फिर वो ईमान ले आते हैं। अल्लाहु अकबर। तो तुमने क्या करना है मोमिनो, शक में नहीं पड़ना, और सच्ची बात तुम्हारे रब की तरफ से है, वही इंसाफ करने वाला है। तो इसीलिए इन शैतान आदमियों की बातें ना सुनो और इनसे परेशान ना हो। तो
क्योंकि तुम्हारा रब है, हफीज भी है। इस बात को आप तक पहुंचाने का मकसद यह है कि अक्सर लोग ये सवाल उठाते रहते हैं परेशानी की वजह से कि अब हम इनको क्या जवाब दें, इनको क्या जवाब दें। हर आदमी के जिम्मे जवाब देना नहीं है, तुमने अपने ईमान की फिक्र करो और अपने अकीदे को मजबूत करो। ये बातिल हैं, इन्होंने बाल की खाल निकालनी है और फिर बातें करते हैं। ये तो वो हैं कि गाय का पेशाब पीते हैं और कहते हैं पवित्र है, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। इनके बड़े बड़े लिखे लोग, इनके नेता, इनके एक्टर, बड़े बड़े सुपरस्टार ये गाय का पेशाब पीते हैं, नऊज़ु बिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। उससे नहाते हैं, उसका छिड़काव करते हैं, पता नहीं क्या ख़लाज़त गंदगी में रहते हैं। इन्हें क्या ख़बर कि तहारत और पाकी क्या है, जब इन्हें जिस्मानी तहारत और पाकी का भी की खबर नहीं है तो रूहानी पाकी के बारे में इन्हें क्या खबर होगी। अल्लाह हिदायत दे और हम क्या कह सकते हैं। तो ये झूठ बांधते हैं और इनके झूठ से आपने परेशान नहीं होना। तो इसलिए अल्लाह ने क्या फरमाया कि ذرهم وما يفترون, छोड़ दो इन्हें और इनके बहतानों को। इयाकुम व इयाहुम, इनसे दूर रहो और इनको अपने से दूर रखो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।